फिर क्या आप मेरे पापा हो? नहीं। ओ अच्छा, फिर क्या आप मेरे पापा हो? हाँ बेटा, मैं ही तुम्हारा पापा हूँ। पापा पापा रुको, मैं अभी अपने मैजिक से तुम्हें ठीक कर देती हूँ। मुकुटा मुकुटा, क्या तुम मेरे पापा हो? नहीं। मुकुटा मुकुटा, क्या तुम मेरे पापा हो? हाँ बेटा, मैं ही तुम्हारा पापा हूँ। रुको पापा, मैं अभी तुम्हें अपने मैजिक से ठीक कर देता हूँ। मुकुटा मुकुटा, क्या तुम मेरे पापा हो? हाँ। लुको पापा, मैं अभी अपने जादू से तुम्हें ठीक कर देता हूँ। अरे वाह, सभी के पापा मिल गए।